ये आवाज़ें आप ज़िंदगी में पहली बार सुनोगे। तो सबसे पहले 40,000 साल पहले विलुप्त हो गई प्रजाति इंसानों की कुछ ऐसी आवाज़ निकाला करती थी जो साइंटिस्टों ने पता लगाया है। नेक्स्ट मैं ये दुआ करूंगा कि आपको ये साउंड दोबारा सुनने को ना मिले या फिर कभी भी ना मिले, क्योंकि ये साउंड बहुत ही डेंजर होता है। ये है न्यूक्लियर साउंड। तो फाइनली दुनिया की सबसे तेज आवाज़ सुनने के लिए तैयार हो जाओ। ये है दो ब्लैक होल की टकराने की साउंड जो साइंटिस्टों ने हमारे लिए साउंड वेव में कन्वर्ट करके हमें सुनाई है। एक बात बोलूं, सब्सक्राइब कर दो यार।